क्या आपका नाक बंद रहता है और रात को सोते हुए खर्राटे आते हैं आपको और आपकी फैमिली परेशान हो जाती है, तो ये वीडियो आपके लिए। आपको करना क्या है, आपके एक्यूप्रेशर पॉइंट नाक के पास ही होते हैं। नाक के ये जो आपका यहाँ पे स्लोप बन रहा है दोनों साइडों में, यहाँ से आपको इस तरह से एक अंगूठा रखना है, दूसरी तरफ फिंगर रखनी है। इस तरह से प्रेशर देते हुए आपको ट्विस्ट करना है और इस तरह से पूरे नाक को इस तरह से पकड़ करके अच्छी तरीके से ट्विस्ट करिए। तो ये आपको जो है बंद नाक को खोलता है और खर्राटे को धीरे धीरे ये कंट्रोल करता है। रेगुलर करते हुए आप बिल्कुल पूरी तरीके से ठीक हो जाते हैं और आपकी फैमिली आपके साथ एंजॉय करती है।